तो गाइस कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। यार इसका जो है पहले 2 वीडियोस मैं बना चुका हूँ, जो कि मैं इस मोबाइल में स्पेस ना होने की वजह से वो डिलीट हो गई हैं। अब ये जो है इसका सेकंड पार्ट है। मैं चाहूँगा कि कोशिश करूँगा कि भाई पूरी पूरी वीडियोस लाऊँ। यार कैमरा चेक कर रहा है, ये हमें बात अच्छी नहीं लगी, तो हम चाहते हैं इसकी ज़रा धज्जियाँ उड़ा के आते हैं। किधर है ज़रा डर भाग गया डरते डरपोक। ये तो चलो अब चला गया तो क्या कर सकते हैं। अब जो है हम अब इसका जो सारा सामान है, सबसे पहले स्पार्क प्लग किधर है, ओ सॉरी गिलास, स्पार्क प्लग इसमें आ गया। तो यार कभी कभी गलती हो जाती है, कुछ नहीं होता, इग्नोर कर दिया करो। तो अब हम हेलीकॉप्टर स्केप करने वाले हैं। तो चलो मैं चाहता हूँ कि जाना ही है, कुछ ना कुछ मज़ेदार करके। चलो यार हम जो है गैस कैन लाते हैं और इस घर से निकल जाते हैं। ये घर किसी काम का नहीं। तो यार चैनल को जो है लाइक कर दिया करो, सब्सक्राइब करो। ओहो क्या बोल दिया मैंने, ये उल्टा बोलना चाहिए था। चैनल को सब्सक्राइब और चलो जो हो जाए। ये तो सिल्वर है। आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दो प्लीज़। तो अब हम हेलीकॉप्टर की लाते हैं और यहाँ से रफू चक्कर हो जाते हैं। स्टार्ट। गुड बाय ट्रेनिंग ग्रैंपा।